खराब है नहीं। हाँ? नहीं खराब है। ये क्या है, टच होती है ना, टच नहीं हो रही है। ये देख माइक लगाते हैं जब इसका कनेक्शन हट जाता है ना। अब ये जुड़ रहा नहीं है। ये देख आ गया ना, ये ले आ गया ना, है ना, कट हो गया। अब माइक चल रहा है, ये आ गया। यानी कि इसका ये सही है, इसको ये खराब हो गया सॉकेट। कर दी कम लगा ले। गाड़ी पलटी खा की देखे तू। ये 12 वोल्ट पे कंडेंसर लगा ही देगा ऐसा। अजंता का एम्पलीफायर कंप्लीट है।